जी सामेकम मेरा नाम शाहिद महमूद है बाई प्रोफेशन मैं एडवोकेट हूँ और मैं गुजशत तीस साल से इनकम टैक्स में एज ए कंसल्टेंट प्रैक्टिस कर रहा हूँ और मैं साल को टैक्स बार की एज ए प्रेजिडेंट दो दफ़ा नुमाइंदगी कर चुका हूँ और दो तीन दफ़ा मैं अपनी बार का जनरल सेक्रेटरी भी रह चुका हूँ मौजूदा वक्त में मैं इस वक्त सिटिंग चेयरमैन हूँ इनकम टैक्स कमेटी सियालकोट टैक्स पार्क आज जिस टापिक टॉपिक के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं वो यही है कि जो इस वक्त मुल्क के माशी हालात हैं और जिस तरह महंगाई ने एक आम सादा लो पाकिस्तानी को परेशान कर रखा है और जिस तरह डॉलर की उड़ान जो है वो कंट्रोल से बाहर हो रही है और आई की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए हुकूमत मिनी बजट जो है वो भी लेके आ रही है जो कि 300 बिलियन के करीब है और ये नए टैक्सिस का बोझ जो है ये भी अल्टरनेट जो है वो एक आम आदमी को ही बर्दाश्त करना पड़ा हमारा मसला ये है कि हम गुजा चौतीस पैंतीस साल से आईएमएफ के शिकंजे में हैं और आईएमएफ जो है वो अपनी शरायत और अपनी कंडीशंस के ऊपर गवर्नमेंट ऑफ़ पाकिस्तान को जो है वो लोन देता है और उस लोन की जो भी वो टर्म्स एंड कंडीशन सेटल करते हैं उसका अल्टरनेट जो इम्पेक्ट होता है वो आम पाकिस्तानी को बर्दाश्त करना पड़ता है मिसाल के तौर पे सब के इलम है कि आईएमएफ जब भी कोई पैकेज लेके आता है तो उसकी सबसे पहले ये रिक्वायरमेंट होती है कि जी आप अपनी मुल्क के गैस के जो रेट्स हैं इनको बढ़ाएं, बिजली के रेट्स को बढ़ाएं, इसी तरह पेट्रोल को आप इनकी प्राइसेस को बढ़ाएं और इसके साथ साथ वो डॉलर की जो प्राइसेस होती है उसको मद्देनज़र रखते हुए वो अपने हमारे मुल्क की जो करेंसी है इसको वो वैल्यू करने के लिए भी प्रेशराइज़ जो है वो करते हैं इस वक्त जिस तरह मुल्क के अंदर महंगाई आसमान को छू रही है मुझे हर तरफ़ मायूसी नज़र आती है और कौम के अंदर इस वक्त सख्त किस्म का इज़राफ़ जो है वो पाया जाता है कि आने वाले वक्तों में हमारे साथ क्या होगा नौजवान बच्चे बच्चियाँ जो कि इस मुल्क का एहसास हैं और ख़ुशकस्मती से हमारे मुल्क के अंदर जो नौजवान जनरेशन है इसकी तादाद ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू किसी और ममालिक से करें लेकिन अनफॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली बच्चे जो हैं वो अब कोशिश कर रहे हैं कि वो बरून मुल्क जो है वो चले जाएं चाहे वो पढ़ाई के लिए चले जाएं चाहे वो अपने मुस्कबिल को सेव करने के लिए जो भी उनको कुछ जॉब मिलती है वो सब बच्चों का ट्रेंड जो है वो आहिस्ता आहिस्ता इसी तरफ जा रहा है और माँ बाप जो हैं चाहे वो अखराज बर्दाश्त करें चाहे वो ना कर सकें वो भी मौजूदा हालात में अपने बच्चों को यही सपोर्ट कर रहे हैं तो ये एक बड़ा ही खतरनाक ट्रेंड जो है ये मुल्क के लिए है क्योंकि इन्हीं बच्चों ने आगे जा के इस मुल्क की बागडोर दौड़ जो है वो संभालनी थी लेकिन बदकस्मती से इस वक्त बच्चों के अंदर जो बेचैनी है वो इस वक्त के जो मुल्क हालात हैं उसके अंदर वो अपने आप को या अपने मुस्तबिल को महफूज नहीं कर यहाँ मैं एक चाइना के एक्नमिस्ट की बात जो है ना वो ज़रूर शेयर करना चाहता हूँ कि जब चाइना के अंदर हालात जो थे वो बहुत ज़्यादा ख़राब थे और उनकी जो कॉम थी वो भी मायूस हो गई हुई थी कि अब हम जो है वो शायद दुनिया में उठ नहीं सकते पस्ती हमारा जो है वो मुस्तबिल है तो उस इकोनॉमिस्ट ने अपनी कॉम को ये चीज़ बावर कराई थी कि आपके अंदर पोटेंशल है आप अगर हिम्मत करें और कमर बस्ता हो जाएँ तो ये मुल्क आगे जा सकता नो डाउट कि उसको एक बड़ा टाइम लगा अपनी कौम को ये सारी चीज़ें समझाते हुए शुरू शुरू में तो कौम उसकी बात ही नहीं थी सुनती लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वक़्त गुजरने के साथ साथ कॉम ने अपने उस इकोनॉमिस्ट की बात को आमीन कहना शुरू किया और आज दुनिया देख रही है कि चाइना इस वक्त दुनिया की सुपर पावर में से एक पावर है और उसकी जो एक है वो पूरी दुनिया को रोल कर रही है बदकिसमती से हमारे मुल्क में भी यही मसाइल हैं कि यहाँ की जो लीडरशिप है जो भी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ होती हैं इसके अंदर तसलसल तो नहीं है इशू सिर्फ यही है कि गवर्नमेंट चेंज हो जाती है और उसके साथ ही उसकी पॉलिसीज भी चेंज हो जाती हैं जबकि मुल्क जब कोई पॉलिसी बनाता है तो वो पॉलिसी जो है वो बनती है इसलिए कि वक्त के साथ जो भी हुकूमत आए लेकिन पॉलिसीज जो है वो इसी तरह जारी सारी रहे इससे जो बैरून मुल्क से आपकी इन्वेस्टमेंट आ रही होती है या जो आपका इंडस्ट्रियल मुल्क के अंदर बैठा होता है उसको एक तफज होता है कि जी चलें मैंने जो इन्वेस्टमेंट की है वो मेरी महफूज है और मैं इससे अपने तौर पे जो भी कंट्रीब्यूशन करनी चाह रहा हूँ वो मैं मुल्क के अंदर करता रहूँगा अब इशू ये है कि इस वक्त डॉलर टू सेवेंटी प्लस की रेंज को जो है वो टच कर रहा है और इसी तरह पेट्रोल वो भी चंद दिनों में बढ़ गया है अब आने वाले वक्तों में इनका इम्पेक्ट जो है ना वो ज़रूरियात ज़िंदगी पे आना है और जब ज़रूरियात ज़िंदगी पे आना है तो फिर इन्फ्लेशन महंगाई जो है उसने सर उठाना अब गवर्नमेंट के पास बहुत सारी चॉइसेस होती हैं लेकिन वो उस चॉइस को ज़्यादा प्रेफर करते हैं कि जिसमें वो समझते हैं कि जी हम अपने आप हुकूमत को, को भी बचा लें और जो मुल्क है इसको भी किसी ना किसी तरह डिफ़ाल्टर होने से बचा लें इस वक्त जो करंट मुल्की हालात हैं ये बिल्कुल हमारे श्रीलंका के साथ मिल रहे हैं सोलह अप्रैल ट्वेंटी टू को श्रीलंका ने डिकलेर कर दिया था कि जी हम डिफ़ाल्टर हो गए हैं। लेकिन उसके मुल्की हालात जो थे वो फेबररी मार्च में इसी तरह के डगर के जा रहे थे कि उनके रिज़र्व जो थे वो ख़त्म हो गए थे इम्पोर्ट के लिए उनके पास पैसे नहीं थे तो इन्हीं दो तीन माह के बाद उन्होंने इसी तरह जो है वो डिफ़ॉल्ट हो गया और उन्होंने अनाउंस कर दिए यही हालात इस वक्त हमारे पास बने हुए हैं कि हमारे पास इस वक्त आप देखें कि जौन सी मर्जी पोर्ट जो है वो आप उठा लें उसके अंदर इम्पोर्ट की हुई जो रॉ मटेरियल्स हैं या उसके अंदर अजलास हैं या उसके अंदर गाड़ियाँ हैं वो पड़ी हैं लेकिन उनकी क्लियरेंस के लिए ना गवर्नमेंट के पास पैसे हैं ना पॉलिसी है तो वो चीज़ें जो हैं वो बर्बाद हो रही हैं इसी तरह जो हमारे एक्सपोर्टर आते हैं वो भी इसी परेशानी का शिकार हैं कि किस चीज़ के ऊपर हम जो है वो कंसनट्रेट करें क्योंकि अगर डॉलर का रेट बढ़ाए तो इससे उनकी जो बाइंग है वो भी उसी तरह बढ़ है तो मौजूदा हालात के अंदर बजाहन यही लगता है कि ये आने वाला जो मिनी बजट है ये आम पाकिस्तानी के लिए और मुश्किल पैदा करेगा और इससे जो महंगाई है इसमें अजाफ़ा ही होता हुआ नज़र आ रहा है दूसरी तरफ बज़ाहन गवर्नमेंट जो है वो कोई इंसेंटिव देने के मोड में नज़र नहीं आती इंसेंटिव से मेरी मुराद ये है कि हम लोग दूसरे की मसाले देते हैं कि जी उस मुल्क में इतने परसेंटेज जो है वो टैक्स पेयर्स की है इतना वो हाई रेट के ऊपर टैक्स जो है वो कलेक्ट करते हैं इसलिए वहाँ पे जो है उनकी ग्रोथ जो है वो बेहतर है, है उनका जी बेहतर है अब मसला ये है कि पाकिस्तान के अंदर नो डाउट के इस वक्त नीयर अबाउट फोर मिलियन के करीब जो है ना वो रजिस्टर्ड टैक्स पेयर हैं जो एफ बी आर की वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल हैं जिनको ए नैशनल टैक्स नंबर इशू हुए हैं और वो अपने एंड पे मुल्की ख़जाने में अपनी कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं टैक्स के हवाले से दूसरी तरफ तो हम देखें तो हर वो पाकिस्तानी जिसके पास मोबाइल फ़ोन है उसकी भी कंट्रीब्यूशन है क्योंकि तो जब वो अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर अपने कार्ड को चार्ज करता है तो उसमें उसकी गुड जो है वो टैक्स की होती है इट्स मीन के वो डायरेक्टली नहीं तो इनडायरेक्टली उसकी भी कंट्रीब्यूशन जो है वो मुल्क की खजाने में हो रही है अब नया टैक्स पेयर जो है वो ना तो गवर्नमेंट उसको ट्रेस कर पा रही है ना वॉल्टरली कोई टैक्स पेयर आगे बढ़ता है अन टिल के वो किसी ना किसी तरह जो है वो एफ बी आर की उसकी कोई इंफॉर्मेशन ना उसके पास आ रही है या एफ बी आर उसको खुद जो है वो अप्रोच ना करे कि वो टैक्स के एम्बिट में आए बाकी सारे लोग जो हैं वो इसी तरह इन्जॉय कर रहे हैं नो डाउट एफ बी आर के कुछ ऐसे मेयर्स हैं कि जिससे टैक्स की ट्रांजेक्शन से वो मंदे जो हैं वो सामने आ जाते हैं लेकिन ये आटे में नमक के बराबर है अब इशू ये है कि जो लोग टैक्स देते हैं गवर्नमेंट की जितनी भी पॉलिसीज आती हैं वो उन्हीं के ऊपर लागू होती हैं और जो टैक्स नहीं दे रहे वो आज भी मज़े में हैं और उनको किसी किस्म का जो है वो ना कोई परेशानी होती है टैक्स के हवाले से ना उसकी कोई कंट्रीब्यूशन इसकी मैं एक आपको भी रिसेंटली मसाल देना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट ने एक फाइनेंस एक्ट टू में एक नया टैक्स इंट्रोड्यूस करवाया था डीम रेंटल इनकम का कि अगर आपकी प्रॉपर्टीज़ हैं और उन प्रॉपर्टीज़ की मार्केट वैल्यू जो है वो आपकी ढाई करोड़ या ढाई करोड़ से एक करेगी तो उसके अंदर आपने एक परसेंट टैक्स जो है ना वो देना है ये तमाम पाकिस्तानी जो टैक्स गुजार हैं उन सब के लिए था इसमें सिर्फ उन लोगों को एग्जम्पशन है कि जो नॉन रेजिडेंट है रेजिडेंट जितने भी हैं चाहे वो इंडिविजली है चाहे वो पार्टनरशिप काम कर रहा है चाहे वो कंपनी है, है इन सब के ऊपर इसका इतलाफ जो है वो होना था अब इस कानून को हम वो कला ये समझते हैं कि डीम इनकम का कॉन्सेप्ट जो है ये किस तरह हो सकता है कि एक मेरा प्लाट है और आप उससे कहेंगे जिससे आपको आमदन आ रही है लेकिन ये मैटर कोर्ट्स में गया है ये कोर्ट किया है उसने गवर्नमेंट की फेवर में डिसीजन दे दिया है और उसके बाद अब यहाँ पे पूरे पाकिस्तान में क्रॉस बोर्ड जो है ये नोटिस जो है वो इशू हो गया अब ये टैक्स भी टैक्स पेयर को अदा करना पड़ रहा है इवन उन प्रॉपर्टीज़ के ऊपर जिसके ऊपर गवर्नमेंट ने आज से दो तीन साल पहले ये किया कि उनको कि आप इसके ऊपर एम एन एस टी ले लें ले और इतना टैक्स अदा कर दें तो ये आपकी प्रॉपर्टी जो है ये हमने क्लियर कर दिया है अब उसी प्रॉपर्टी के ऊपर बार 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 ये भी टैक्सेशन हो रही है ये सिर्फ और सिर्फ टैक्स पेयर के ऊपर बोझ है जो टैक्स नेट पे नहीं है उसकी जितनी मर्जी प्रॉपर्टीज़ हैं उनको इनके पास ना कोई इंफॉर्मेशन है ना इन्होंने उसको पूछना है और वो मज़े में है जो टैक्स दे रहा है वो फिर परेशान है तो हम ये समझते हैं कि गवर्नमेंट को फ्रेंडली पॉलिसीज़ जो है वो लेके आनी चाहिए टैक्स के हवाले से जिससे लोगों का अतमाद जो है वो बढ़े और लोग वॉल्टरली टैक्स देने के एम्बे में आए पूरी दुनिया में इन्वेस्टमेंट के ऊपर टैक्स नहीं होता लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में अंदर जो है वो इन्वेस्टमेंट की मद में भी जो है वो टैक्सेस जो है वो स्टार्ट हुए हो जाते हैं पहले गवर्नमेंट रियल स्टेट के सेक्टर को जो है वो एक इंसेंटिव देती है और बाद में दूसरी गवर्नमेंट आ जाती है वो उस इंसेंटिव को वापस ले लेती है तो इस तरह जो इन्वेस्टर का अतमाद है वो फिर शेल्टर हो जाता है और इस मुल्क के अंदर जो इन्वेस्टमेंट है वो फिर रुक जाती है तो ये मुहरकत हैं कि जिसकी वजह से मुल्क के अंदर बड़ी बेचैनी की जो है वो कफियत है और लोग जो हैं वो परेशान हैं कि अब ये जो महंगाई का जिन है ये पता नहीं किस तरफ जाएगा बाहर हैं तो ये लगता है कि अब चूँकि पेट्रोल भी महंगा हो गया है और डॉलर भी जो है उसकी भी आपके सामने ही है कि पेड़ रुपये की कदर जो है वो बहुत ज़्यादा कम हुई है तो ये चीज़ें जो है ये आने वाले वक्तों में ज़रूर परेशानी का बायस बने देखिए टैक्स को हम किस तरह बढ़ा सकते हैं या किन को टैक्स देना चाहिए या किन अफराद के ऊपर इसका इतलाक होता है लॉ तो बहुत क्लियर है कि जी जिस बंदे की आमदन के ऊपर मतलब वो काबिल टैक्स है अगर वो आम इंडिविजुअल है और उसकी जो अर्निंग है वो चार लाख से सालाना ज़्यादा है तो वो टैक्स में आता है इसी तरह जिसके पास घर है गाड़ी है आपकी ये सारी चीज़ें जो है ना ये टैक्स नेट में इंसान को लाने के लिए मेंशन की हुई हैं इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में अब इशू ये है कि लोग टैक्स नेट में नहीं आते क्यों नहीं आते इसकी मेन रीज़न यही है कि लोग जो है ना वो डिपार्टमेंट से भी खौफजदा हैं और कुछ जो हैं वो इसका आप कह लें कि नजायज़ बेनिफिट भी ले जाते हैं कि जी हम ये हमारे साथ ऐसे ना हो जाए ऐसे ना हो जाए और ऐसे ना हो कोई इसमें परेशानी वाली बात नहीं है आप देखें कि बींग ए पाकिस्तानी ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने मुल्क को आगे लेके जाने के लिए अपनी टैक्स की कंट्रीब्यूशन करें अब लोग हमसे आके यूजली यही सवाल करते हैं कि जी हम क्यों टैक्स दें ये गवर्नमेंट हमें क्या दे रही है हम अपनी बच्चों की तलीम के अराजात खुद बर्दाश्त कर रहे हैं हम अपने मेडिकल के अराजात खुद बर्दाश्त कर रहे हैं हमारी प्राइवेट कन्वेंस है हमारे पास कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है तो ये हम क्यों टैक्स दें दुनिया में जब ये टैक्स दूसरे ममालक में दिया जाता है तो ये वहाँ के जो रहायश पजीर होते हैं उनको गवर्नमेंट ये फैसिलिटेट करती है कि बच्चों की तलीम में एक हद हाँ तक जो है वो फ्री होती है इसी तरह उनकी मेडिकल की इंश्योरेंस होती है और बहुत सारी दूसरी भी प्रविलेज जो है वो दी जाती है इसमें मैं एक छोटी सी बात ही कह सकता हूँ कि देखें आप अगर ये समझते हैं ना कि जी आप अपनी बच्चों की तलीम के अराजात खुद बर्दाश्त कर रहे हैं आप अपने और अपनी फैमिली के मेडिकल के अराजात ख़ुद बर्दाश्त कर रहे हैं आप अपनी पब्लिक ट्रांसपोर्ट ना होने की वजह से जो आपकी कन्वींस के अरा जाते हैं वो आप खुद बर्दाश्त कर रहे हैं तो ठीक है अगर गवर्नमेंट ये सारी चीज़ें आपको देने में कामयाब नहीं हो सकी या उसकी कोई फेलियर है तो इसका ये मतलब नहीं है कि जी हम अपने एंड पे जो हमारा टैक्स बनता है वो हम बिल्कुल ही इस बुनियाद के ऊपर ना दें कि जी ये सहूलतें हमें नहीं मिल रही देखिए अगर आपका फ़र्ज़ करें कि एक सौ रुपया टैक्स बन रहा है ना तो आप सौ रुपया ना दें आप अस्सी रुपये दे दें और वो बीस रुपये आप जो आपके टैक्स के बनते थे वो आप रख लें उससे आप समझें कि जी इससे मैंने अपने बच्चों की तलीम के अराजा अपने मेडिकल के अराजात अपनी कन्वेंस के अखराजा ये इससे मैंने पूरे करने हैं तो चलें कम से कम आप अपने हिस्से की कंट्रीब्यूशन जो है वो तो कर रहे हैं ना आप ज़िनी तौर पर मुतमईन हैं कि जी मेरा टैक्स जो बनता था वो मैंने अपने तौर पर जितना दिया है वो मेरी तरफ़ से जो है अपने मुल्क के लिए कंट्रीब्यूशन है ये सारा मुमकिन है फ्रेंडली पॉलिस के ऊपर ये हमारे जो काम बाला हैं उनको इन चीज़ों को देखना चाहिए कि ग्राउंड रियलिटी के ऊपर आके के लोगों के मसाइल क्या हैं लोग टैक्स नेट की तरफ क्यों नहीं आ रहे एक तो ये खौफ इसको ख़त्म करना चाहिए और दूसरा ये है कि गवर्नमेंट को टैक्स पेयर को मैक्सिमम जो है वो फैसिलिटेट करना चाहिए और जो अच्छे टैक्स गुजार हैं उनको आनर भी देना चाहिए जब ये चीज़ें होंगी तो फिर आप अपने मुल्क को आगे लेके जा सकते हैं अपने टैक्स पेयर को बढ़ा सकते हैं इस वक़्त अगर 22-23 करोड़ की आबादी है और 40 लाख उसमें से टैक्स गुजार रहे हैं जिसमें से मेरा ख्याल है कि थ्री मिलियन या थ्री पॉइंट समथिंग मिलियन के करीब जो है वो टैक्स रिटर्न जो है वो फ़ाइल होती है और बाकी सारे जो हैं वो इसी तरह टाइम पास कर रहे हैं तो मुल्क इस तरह आगे नहीं बढ़ते इस वक़्त सबको चाहिए कि वो टैक्स नेट में आएं जिनके पास वसाइल हैं या जो कारोबार कर रहे हैं और अल्लाह ताला ने उनको दिया है तो वो अपने मुल्क के इस मुशी हालात को जो इस वक्त बदतर होते जा रहे हैं इसमें टैक्स की मद में अपनी ज़रूर कंट्रीब्यूशन करें ताकि जो टैक्स पेयर गुजा कई दाइयों से टैक्स दे रहा है उसके ऊपर भी कुछ लोड कम हो और वो भी ये समझे कि जी जो गवर्नमेंट जब भी टैक्स की बारी आती है वो हमें बार बार जो है वो निचोड़ना शुरू कर देती है तो उनको भी कुछ जो है वो रिलैक्स हों और जो लोग नए हैं वो टैक्स नेट में आए बेशक वो कम टैक्स दें लेकिन उनको टैक्स नेट में आना चाहिए ताकि सब की जब कंट्रीब्यूशन होगी तो फिर इंशाल्लाह ताला जो मुल्की वसायल हैं ये बढ़ेंगे और फिर मुल्क जो है वो आगे बढ़े